अस्सलामुअलैकुम वीवर, मैं हूं आपका होस्ट काशिफ उमर। और आज हम लोग बनाने लगे हैं बावल प्लेट की बावल वेल्डर स्टेप्स बनाने के लिए कैसे रेडी करता है। तो ये जो प्लेट साइज़ है ये तकरीबन एज़ पर स्टैंडर्ड जो है इसकी जो लेंथ है वो 300 होनी चाहिए, मैक्सिमम 250 से अबव होनी चाहिए। और ये वाली जो है ये 150, इसकी विड्थ 150। और ये आप देख रहे हैं अभी लड़का जैसे कि ये बना रहा है बावल साइज़ इसका। ऐसे आपने बावल बनानी है। बावल बनाने के बाद इसको अच्छे से क्लीन करना है। अभी ये क्लीन करके दिखाएगा लड़का। बावल की दोनों साइड जो है इसमें क्लीन कर ली है। अभी इनको दोनों को जोड़ना आपस में। ये देखो बावल रेडी होने के बाद आपकी ये वाली शेप आएगी इसमें। एक 2.53 mm तक बावल के अंदर गैप रखेंगे। गैप रखने के बाद तो प्लीट की तरह प्लीट इसको बैक साइड पे लगाएं। ये साइडों पे दो हुक लगाते हैं ताकि प्लेट को जो है ना हम लोग अपनी पोजीशन के हिसाब से टैगिंग करवा लें, ताकि वेल्डर अपनी पोजीशन बना के इसको फिलअप कर लेगा बोल्ट और हाथ पास मार के। फिर उसके बाद करेगा, कैपिंग करेगा। अभी आपको दिखाते हैं इसकी बैक साइड पे दो हुक लगेंगी ये जगह पे। एक इधर लगेगी, एक इधर लगेगी। और ये 2.5 का जो है ये गैप बना रहा है अपना डिस्क के साथ। और आप इलेक्ट्रोड भी रख सकते हैं। इलेक्ट्रोड का ये जो है ऊपर से कवर उतार के आप चेक कर सकते हो इसको परफेक्टली। इसका वो जो दो प्लीट है ऊपर वाली, ऐसे लगाते हैं ताकि जब इसको हम लोग बावल को फिल करेंगे वेल्डिंग के टाइम पे तो ये दोनों प्लेट बेंड ना हो आपस में। ये इसको गिरफ्त में रखेगी इधर से भी इधर से भी, तो आपकी प्लेट जो है वो सीधी रहेगी और वेल्डिंग भी सीधी रहेगी, देखने में भी अच्छी